नमस्कार दोस्तों, राहुल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे टाइपिंग स्पीड के बारे में। अभी तक आपको अपने चैनल के माध्यम से टाइपिंग किस भर्ती में कैसे होता है इसके बारे में बताया था, लेकिन अभी आपको लाइव टाइप करके दिखाऊंगा। मैं टाइप टेस्ट देता हूं, करता हूं, और इसलिए मैं आपको सही इन्फॉर्मेशन देता हूं। देखिए मेरा लाइव टाइपिंग टेस्ट, मैंने कैसे अपना टाइपिंग टेस्ट जो है इंक्रीज किया था। देखिए, स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपको रिजल्ट दिखाते हैं। ये मेरा टाइपिंग टेस्ट का है, आपको रिजल्ट हम दिखाते हैं। ये मेरा देखिए निकल के आ गया। मैं आपको दिखाता हूँ रिजल्ट, कितना मेरा स्कोर रहा है। देखिए मेरी एक्यूरेसी जो रही है 72, सॉरी 97। मेरी जो एक्यूरेसी है वो 97 है। और इसके बाद आपको स्पीड दिखा रहा हूँ। मेरी जो स्पीड निकल के आई है वो 72, ये आपको दिख रहा होगा। ये 72 वर्ड पर मिनट, यानी कि 72 वर्ड पर मिनट मेरी टाइपिंग स्पीड है। और मेरा जो एक्यूरेसी है वो 97। तो मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको 100% करेक्ट इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तो चैनल से बने रहिए, जुड़े रहिए, लाइक शेयर कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।